दोस्तों इन दोनों लुटेरों को पुलिस गिरफ्तार करके ले जा रही होती है। पुलिस इन्हें पीछे हथकड़ी से बांधकर ले जा रही होती है, लेकिन ये दोनों कमीने इतनी आसानी से कहां जाने वाले थे। पूरी तरह से पकड़ में होने के बावजूद भी ये लुटेरे पुलिस से बचने के लिए एक सिक्के की मदद से इस कैंपर के पीछे की नटों को खोल देते हैं, जिससे इस कैंपर के ऊपर का हिस्सा कार से अलग हो जाता है। ये लोग इसके बारे में पुलिस वालों को पता नहीं चलने देते और फिर ये लुटेरे अपने पैरों के सहारे धक्का देते हुए इस कैंपर के इस ऊपर के हिस्से को पीछे खिसकाते उसे नीचे गिरा देते हैं और उसके साथ साथ ये लुटेरे भी यहीं गिर जाते हैं। पुलिस वालों को इसके बारे में पता नहीं चलता है और वो कार को भगाते हुए ले जाते हैं। ये लुटेरे पुलिस वालों से बच जाते हैं, लेकिन इनके हाथों में हथकड़ियां लगी हुई थी जो इस कार के हिस्से से अटैच थी। ये लुटेरे इसे अपने साथ में घसीटते ले जाते हैं और फिर काफी आगे जाकर एक जगह एक क्रैश हुआ प्लेन दिखाई देता है और वहाँ पर रिपेयरिंग का सामान भी पड़ा हुआ था, जिनकी मदद से ये अपनी हथकड़ियां हटा देते हैं और इस प्लेन को ही रिपेयर करके इसे भगाते हुए ले जाते हैं।